नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया हमारे चैनल पारस होम्योपैथी जोधपुर में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा लूज कफ या वेट कफ भी बोला जाता है, जिसके अंदर काफ़ी तरीके सारा कफ बोलता है चेस्ट के अंदर लेकिन निकल नहीं पाता है, या जब खांसते हैं तो काफ़ी कफ आउट भी होता है। लेकिन आपने देखा होगा कि दोस्तों, जिनके लोगों के लूज कफ होता है, जब तक उनका कफ आउट नहीं होता है वो रिलैक्स महसूस नहीं करते हैं, या आपका कफ अगर थोड़ा बहुत रह जाता तो वापस आपकी ड्राई कफ के अंदर वो चीज़ कन्वर्ट हो जाती है। इसलिए ज़रूरी है उस कफ को आउट करना, और आउट करने के साथ साथ में आपको लंग्स को रिलैक्स भी देना, या जो भी आपकी खांसी आती है बार बार आती है उसको आपको आउट करने के लिए ही आती है। अब बात करते हैं कि वो उन चीज़ को लूज कफ को होम्योपैथिक मेडिसिन से कैसे ठीक किया जा सकता है, या काफ़ी ऐसी इफेक्टिव मेडिसिन आती हैं जो हम आज आपको इस वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि उनसे आसानी से आपके लूज कफ को ठीक किया जा सकता है। आप कई तरीके का ट्रीटमेंट आप इस्तेमाल करने के बावजूद भी रिलीफ महसूस नहीं करते हैं तो उन मेडिसिन का यूज आप कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और उसके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जो हमारे नए वीडियोज आ रहे हैं उनको सबसे पहले आप देख सकें। दोस्तों, लूज कफ का सबसे बड़ा कारण हो सकता है आपको अस्थमा हो सकता है, सीओपीडी हो सकती है, ब्रोंकाइटिस हो सकता है। ब्रोंकाइटिस में दो तरह की ब्रोंकाइटिस, एक्यूट और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस आपको हो सकती है। कुछ सिस्टिक फाइब्रोसिस लंग्स की ऐसी कुछ डिजीज होती हैं, उसके अंदर भी ऐसी प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो सकती है। लेकिन जो नॉर्मल जो मेजर कॉजेज होते हैं उनमें होता है पोस्ट वायरल आपका लूज कफ, यानी कि वायरल आपकी ड्राई कफ के साथ स्टार्ट होती है, धीरे धीरे उसके अंदर लूज कफ उसके अंदर बनने लग जाता है और वह खांसी लंबे समय तक चलती रहती है। ये सबसे बड़े मेजर कारण होते हैं लूज कफ के। लेकिन दोस्तों, आपने देखा होगा कि खांसी आते आते मरीज इतना ज़्यादा एडजस्ट हो जाता है, बार बार खांसने से कफ आउट नहीं होता है तो बड़ी झुंझाहट भी होने लग जाती है। तो उनके लिए मेडिसिन से हम आपको बता रहे हैं, सबसे टॉप रीडिंग मेडिसिन होम्योपैथी के अंदर आती है दोस्तों, वो है काली सल्फ। काली सल्फ की जो 30 पोटेंसी के अंदर ऐसे केसेस जिनको पोस्ट वायरल लूज कफ रहता है, या जिसके एपिसोड बार बार उसको रहता है, थोड़े दिन हुए वापस उसको लूज कफ बनने लग जाता है, ऐसे लोगों के लिए, और जिनके पीले कलर का बलगम अगर निकलता है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा के अंदर निकलता हो, उनके अंदर काली सल्फ का इस्तेमाल किया जाता है। बूढ़े लोग या बच्चों जिनके अंदर ज़्यादातर ये से केसेस होते हैं, या ब्रोंकाइटिस के जो केस होते हैं, उनके अंदर भी काली सल्फ का रोल 30 पोटेंसी के अंदर 10-10 बूंद एडल्ट डोज के तहत आधे कप पानी में दिन में 3 बार ली जा सकती है। दोस्तों, सेकंड टॉप लीडिंग मेडिसिन में होम्योपैथी के अंदर आती है इपीकोक। इपीकोक 30 पोटेंसी के अंदर उन केसेस में ज़्यादा अच्छा वर्क करती है जिनके लंग्स के अंदर बहुत ज़्यादा कफ, यानी कि उसके मुकाबले खांसी कम आती है लेकिन कफ इतना बोलता है या ऐसा महसूस होता है कि कफ मेरे चेस्ट के अंदर बहुत ज़्यादा जमा है लेकिन वो बाहर नहीं आ पाता है। काफ़ी एडजस्ट करने के बाद, काफ़ी सारी खांसी करने के बाद भी कफ बाहर नहीं निकल पाता है। उन केसेज के अंदर साथ साथ में जिन लोगों को बहुत ज़्यादा छींकें आती है, कई बार खांसते खांसते ऐसी स्थिति बन जाती है कि आपको वोमिट भी हो जाती है, उन केसेज में अच्छा वर्क करती है इपीकोक 30 पोटेंसी। दोस्तों, उसके बाद थर्ड नंबर की जो मेडिसिन आती है एंटीमोनियम टार्टेरिकम। एंटीम टार्ट जिसको बोला जाता है दोस्तों, 30 पोटेंसी के अंदर उन केसेज में बेहतर वर्क करती है जिनके अंदर काफ़ी तरीके का बहुत सारा कफ होता है, लेकिन उसका जो खांसते हैं तो थोड़ा सा कफ बाहर निकलता है, या इतना पेशेंट बहुत ज़्यादा वीकनेस महसूस करने लग जाता है। कई बार खांसते खांसते इतना एग्जस्ट हो जाता है कि बस अब निराशा हो जाता है कि अब मेरा कफ बाहर नहीं निकलेगा तो मेरे को आराम नहीं मिलेगा उन केसेज के अंदर। और उन केसेज के अंदर जहाँ पर उनकी टंग जो होती है वाइट कलर की देखने को मिलती है, इसीलिए दोस्तों इन केसेस में अंदर यूज की जाती है एंटीमोनियम टार्टेरिकम। इसके बाद जो मेडिसिन आती है दोस्तों पल्सेटिला। पल्सेटिला उन केसेस में वर्क करती है जहां पर आपकी जो लूज कफ बनता है, अर्ली मॉर्निंग के अंदर आपको काफ़ी सारा कफ गिरता है। जैसे ही आप खांसना स्टार्ट करते हैं ऐसा लगता है कि आज तो पूरा कफ बाहर आ जाएगा, लेकिन होता क्या है कि शाम को जाते जाते आपको ड्राई कफ स्टार्ट हो जाती है और होल नाइट आपको ड्राई कफ रहती है। ऐसे केसेस में यूज की जाती है पल्सेटिला 30। दोस्तों, ये जो टॉप रीडिंग मेडिसिन है इनको अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स यूज किया जा सकता है। साथ में जो एक मेडिसिन आती है कोकस कैक्टाई। कोकस कैक्टाई के अंदर सबसे बड़ा जो रहता है कि इसका जो डिस्चार्ज रहता है वो थिक और म्यूकोइड डिस्चार्ज रहता है। ऐसा डिस्चार्ज मरीज खांसता है, बलगम बोलता है, लेकिन उसको आउट करने में उसको बड़ी ही तकलीफ महसूस होती है, बड़ी मुश्किल से वो आउट हो पाता है। उन केसेज में दी जाती है कोकस कैक्टाई। कोकस कैक्टाई की जो 30 पोटेंसी के अंदर 10-10 बूंद आधे कप पानी के अंदर इस्तेमाल की जा सकती है। ये टॉप रीडिंग मेडिसिन होती हैं। इसके साथ में एक मेडिसिन मैं आपको और बताना चाहूँगा दोस्तों, यह है स्क्यूला।
स्क्यूला ऐसे केसेस में वर्क करती है जहां पर मरीज इतना खांसता है उसके साथ में उसका यूरिन भी पास हो जाता है। ऐसे बहुत सारे केस देखने को मिलते हैं दोस्तों कि जिनके अंदर खांसते खांसते प्रॉब्लम ऐसी होने लग जाती है। उन केसेस में स्क्यूला का रोल बहुत ही शानदार रोल देखने को मिलता है। इसकी 30 पावर की 10-10 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 से 4 बार ली जा सकती है। दोस्तों ये मेडिसिन आती है लूज कफ के लिए। अगर आपको किसी तरीके की और आप मेडिसिन यूज कर चुके हैं उसके बाद भी रिलीफ नहीं मिलता तो आप नज़दीकी होम्योपैथी चिकित्सक से परामर्श करके ही मेडिसिन लें। किसी से फ़ोन पे पूछ के या आप यूट्यूब के थ्रू पूछ के किसी तरीके की मेडिसिन नहीं लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा, आप अच्छी तरीके से ठीक हो पाएंगे। दोस्तों किसी तरीके का कमेंट्स या क्यूरी हो आप हमारे व्हाट्सएप पे जाके या हमारे वीडियो कमेंट्स बुक में जाके भी पूछ सकते हैं। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। जियो जिंदगी का रंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।